Assalamu alaikum. I'm Mukhtar Ahmed with Virtual University course of Human Resource Management. That is MGT 501. And today we'll be discussing about diversity. And that is our chapter number 8. So far, we have covered basic concepts of management. We've also discussed about organizations and the behavior part of individual, group, and team. We have also covered the history of personnel management and shift from personnel to human resource management. And during our last lecture, that was lecture number 7, we tried to understand the challenges of today's organization with reference to human resource management. And there we have covered the general, the micro level environment challenges, the organizational level, and individual level. And we have also covered the trends in today's organization. And during that time, we also discussed about diversity, right? Let's start our lecture number 8. But again, we have to give little bit more focus on our chapter number 7 to make the link. मैंने कोशिश की है कि पूरे 7 चैप्टर को जो पढ़े हैं उनको समराइज करूं, लेकिन 7 चैप्टर को थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम देने पड़ेगा ताकि आपका लिंक डेवलप हो जाए. तो चैप्टर 7 में हमने क्या पढ़ा? That was about challenges or managing human resource in this changing environment. And things are changing very fast there. उसमें क्या डिस्कस किया था हमने? कि चेंजेस बड़ी रैपिड हो रही है, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट पढ़ा, वर्कफोर्स डाइवर्सिटी का पढ़ा. उस वक्त मैंने आपसे कहा था कि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो लेट्स डिस्कस दिस टॉपिक इन ए सेपरेट लेक्चर. सो टुडे आवर फोकस विल बी ऑन डाइवर्सिटी. उसके अलावा हमने, और अगेन इसी एनवायरनमेंट को हमने तीन हिस्सों में, चैलेंजेस जो एनवायरनमेंट के हैं तीन हिस्सों में डिवाइड किया था उसने. दैट वाज ऑर्गेनाइजेशन लेवल, एंड बिफोर दैट इट वाज द मैक्रो लेवल, जिसमें जो आपके एज ए मैनेजर के लिए या ऑर्गेनाइजेशन के लिए थोड़ा सा उसको कंट्रोल करना मुश्किल होता है. एंड देन ऑर्गेनाइजेशन लेवल, एंड देन ऑफ कोर्स इंडिविजुअल लेवल. और फिर उसके बाद हमने देखा कि ट्रेंड चेंज होते जा रहे हैं, वर्किंग स्टाइल चेंज हो रहा है, वर्किंग एनवायरनमेंट चेंज हो रही है, इवन पीपल आर गोइंग फॉर शेयरिंग ऑफ वर्क. अगर मियां बीवी दोनों डॉक्टर हैं, दे माइट बी वर्किंग इन द सेम ऑर्गेनाइजेशन, हाफ टाइम एक काम कर रहा है, हाफ टाइम दूसरा काम कर सकता है. एंड देयर इज शिफ्ट दैट विद, इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर परमानेंट प्लेसमेंट, पीपल आर गोइंग फॉर प्रोजेक्ट बेसिस वर्क. एंड इवन देयर इज अनदर चेंज, कि पीपल आर मूविंग टुवर्ड एंटरप्रेन्योरशिप, कि रादर देन वर्किंग फॉर अदर पीपल, they are thinking of their own businesses. So why don't we should be our own boss? किसी के काम करने के बजाय हर कोई अपना अपना business start करने के ख्याल में रहता है. So that is again a shift, new trend. Awareness ज़्यादा होगी लोगों की, expectation बढ़ गई. That is how this competitive pressure is building on organizations as far as the human resources concerned. वो डाइवर्सिटी वाला जो इश्यू था, आई थिंक वी डिसाइडेड दैट वी विल डिस्कस इन लेक्चर नंबर 8. सो टुडेज टॉपिक, और टुडेज टॉपिक्स आर बेसिकली, नंबर 1, वर्कफोर्स डाइवर्सिटी है क्या चीज, एंड व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ डाइवर्सिटी, इसको भी देखेंगे. लाइक बेसिस क्या है, किन बेसिस पे हम कह सकते हैं कि वर्कफोर्स डाइवर्सिटी हो रही है,
And we'll also try to understand whether it is good or bad for the organization, for the society. And at the end, we'll try to cover few points, a few strategies by which we can manage the diversity at organizations level. So let's start with our first topic, and to introduce, let's see what is this workforce diversity. How can we define it? Mukhtalif definitions hain, lekin generally kya hai? This is human characteristics that make people different from one another. Based on that, if we have different people working together, we'll call this is diverse workforce. And diversity can be due to any reason. Usko aage chal ke hum dekhte hain. So technically, jo human ke characteristics hain, uski personality pe, uski knowledge base pe, jo whatever other, uska culture, uska age, demographics, characteristics, what different kind of, उनकी वजह से जो उनके अंदर डाइवर्सिफिकेशन या डिफरेंस पान मुख्तलिफ पान है एक दूसरे से, उस बेस पे हम कहते हैं कि ये वर्कफोर्स डाइवर्सिफाई है. और क्यों ये डाइवर्सिफिकेशन जो है ये एचआर की डोमिनेंट एक्टिविटी बनता जा रहा है? इसलिए कि जैसे हमने लेक्चर 7 में पढ़ा कि चैलेंजेस में there is a shift from manufacturing to what service economy or service industry ki taraf. Ab manufacturing mein to ye hai ke log almost wahan bhi diversification ho sakti hai lekin fir bhi ek hi tarah ke log ek hi mindset ke log wo zyada chances se ikatthe hote. लेकिन जैसे सर्विस इंडस्ट्री की तरफ शिफ्ट हुआ तो मुख्तलिफ किस्म के लोगों का इकट्ठा काम करना वजह बना, और जब इनको इकट्ठा काम किया तो उसकी वजह से डाइवर्सिफिकेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आई. सिमिलरली वी आल्सो डिस्कस इन चैप्टर 7 अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन कि द बाउंड्री बिकम द मीनिंगलेस. ये पूरी दुनिया एक किस्म की मार्केट बन गई आपके लिए, और इस दुनिया के अंदर हजारों किस्म के लोग इकट्ठे रहते हैं जिनका कल्चर बैकग्राउंड डिफरेंट है, जिनकी वैल्यूज डिफरेंट है, जिनकी नॉलेज बेस डिफरेंट है, जिनकी परसेप्शन माइट बी डिफरेंट, उनके एटीट्यूड बिहेवियर डिफरेंट हो सकते हैं. सिंस दे आर becoming the part of the same market, the whole world, now they are depending on each other too, and they are affecting each other. So that is another reason that we have to focus these diversification thing, and we have to also get benefit of this. And similarly, due to new approaches of businesses, new competitive kind of pressures, now we have to more and more depend on teamwork. The more it is coming with the complex thing, the more it is coming difficult thing, the more we require a team. And when we are talking about team, of course the different type of people will be working in a team. That is another reason that our main activities are now moving around this diversification setup. Similarly, ये जो नया वर्ल्ड ऑर्डर है, ये नया जो बिजनेस के स्टाइल है, जो नया ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट है, इसने एक नई चीज को इमर्ज किया. वी कॉल इट मर्जर्स और अलायंसेस बन रहे हैं. Now different people, they are coming close together and they are sharing their resources so that they should create a edge on other competitors. Badi badi companies jo hain
बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इकट्ठी हो रही है ताकि कंपटीशन तो इतना ज्यादा हो गया. नाउ ड्यू टू दिस कंपटीशन एवरीबॉडी एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज वर्किंग टू क्रिएट वन वे अदर वे सम कंपेटिटिव एडवांटेज ऑन अदर. सो दे फिगर आउट इफ दे कैन ज्वाइन टूगेदर they can minimize the cost by pooling the resources of different organizations together. Instead of overlapping, har banda apne apne jagah pe kisi ka, aise bhi ho sakta hai, kisi ka organization ka marketing department bada strong hai, kisi ka R&D bada strong hai, to independent to every organization cannot have same type of everything. So they decided to merge together. They decided to create alliances together. अब जब ये इकट्ठे हुए तो क्या हुआ? Now people with different backgrounds, the human resource or the workforce of different cultures, different approaches, they come close together and they started working together with different mindset. So naturally, the diversity was there. So this was another reason, and that is another reason we have to, our management has have to focus on this diversity issues. And again, the labor market is changed. As I said, that the whole. Due to this concept of globalization and communication and the virtual concept of working together, not only people started moving from one place to another place, now for the organization to pick people from different localities, different religions, from different cultures, because the whole market was a market for them, that become another reason that they have to focus now on this diversity issue. Why diversity again? Why should we go for diversification? Is it good or bad? अगर तो इतने issues हैं कि हमें diversity management का भी सोचना पड़ रहा है तो why to go for diversification? Anybody can ask this logical question. मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि मुख्तलिफ कंट्रीज को लोगों को लेके आऊं और अपनी ऑर्गेनाइजेशन में उनसे काम कराऊं जबकि मुझे यहां पे अच्छे लोग मयसर हैं. कोई रीजन सोच सकते हैं आप? क्या जस्टिफिकेशन हो सकती है कि वी शुड गो फॉर डाइवर्सिफिकेशन? व्हाट इज द पॉजिटिव और व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ दिस? थिंक अबाउट दिस. So did you figure out why to go for diversification? Let's see. We believe diversity is an asset. For whom? For organization, yes. ये बड़ा kind of assets है. जितनी आपकी workforce diversify होगी उतना ही उसमें से आप positive effect या synergistic effect ले सकते हैं. कैसे? We can give so many different reason for benefits of diversification, but generally there are three. One is creativity. If you have diverse people working together, the chances of creating something different or innovation will be more. Let's see, मैंने एक software develop करना है करवाना है. बाद आपके 10-20 साथी आपके साथ ये प्रोग्राम डीएसए कर रहे होंगे. इफ आई पिक ओनली 4 or 5 पीपल विद इन फ्रॉम दैट ग्रुप, बेसिकली आपके एक ही इंस्टीट्यूशन जो पड़े हुए हैं, एक तो ऑप्शन ये है कि मैं 4-5 लोग आप में से अच्छे से ले लूं और उनसे सॉफ्टवेयर डेवलप करवाऊं. अनदर ऑप्शन इज आई शुड पिक one person
from Virtual University, one person from other university, one person from abroad, and bring them together and ask them to work together. Of course, it will be difficult. Naturally, you will say कि वो मेंबर को लेके जैसे हमने टीम में पढ़ा था, उनको टीम मेंबर बनाना मुश्किल होता है. But the outcome will be more. वो पांच छह different background के लोग जब इकट्ठे होंगे, yes, the initial work will be difficult to bring them at the point where they should work together. If I'll achieve that, the logical thing will be that they might come up with a better solution. तो पहला जो इसका benefit है वो ये है कि ये this diversification will always generate creativity, innovation. उसके बाद problem solving जो है वो बेहतर option है उनकी. वही बात है कि diverse group जब होगा तो different options देंगे वो. जब different options आपके पास होते हैं तो you will come up with better solution. डिसीजन मेकिंग आप कहीं आगे जाके पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि जितनी ज्यादा आपके पास इंफॉर्मेशन होंगी, जितने ज्यादा ऑप्शन होंगे, तो यू विल कम अप विद बेटर प्रॉब्लम सॉल्विंग सॉल्यूशन. सिमिलरली इसका एक और फायदा यह भी है कि एक सिस्टम जनरेट करता है जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा होती है. Because people with different background, they are coming together. Each is trying to accommodate each other. Of course, there are negative aspects too. We'll discuss those things, challenges like that. And that will create a flexible time environment. Or the more flexible you have, the better working environment will create and delivery will be better. So, वर्कफोर्स डाइवर्सिटी क्या हुआ? वर्कफोर्स डाइवर्सिटी वी आर टॉकिंग अबाउट डाइवर्सिटी विद इन द वर्कफोर्स ऑफ एनी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, जहां पे कुछ बेसिक जो उनके जो ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक है उसके बेस पे वो डिफरेंट है, और जब वो इकट्ठे काम करते हैं तो हम कहते हैं डाइवर्स वर्कफोर्स. कभी आपने डाइवर्स एनवायरनमेंट में काम किया जहां पे डाइवर्स लोग होते हैं? यस. जब आप कॉलेज गए होंगे, जब स्कूल अटेंड किया होगा, तो नॉट नेसेसरी दैट यू हैव द सेम टाइप ऑफ पीपल वर्किंग विद यू और यू आर स्टडिंग विद यू. लेट्स सी, आप लाहौर के रहने वाले हैं तो जरूरी नहीं कि सारे उस क्लास के अंदर लाहौर के बच्चे थे. कोई कसूर से भी आया होगा, कोई इस्लामाबाद से आया हो सकता है, और जरूरी नहीं भी था कि सारे एक ही एज के हों. थोड़ा बहुत एज में डिफरेंस भी आपने देखा होगा. एंड नॉट नेसेसरी फ्रॉम द सेम एथनिकल बैकग्राउंड. तो आपने भी तो ऑब्जर्व किया होगा कि उसमें से क्या इश्यू जनरेट होते हैं, क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, और सेम टाइम उसका फायदा क्या होता है. ऐसे होता है. एंड दैट इज व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन बेसिकली. मुख्तलिफ रंगों नस्ल के लोग, मुख्तलिफ बैकग्राउंड्स के लोग, मुख्तलिफ रिलीजन्स के लोग, मुख्तलिफ कल्चर्स के लोग, दे कम क्लोज टुगेदर एंड वर्क टुगेदर. आज से कुछ अर्सा पहले that nobody was kind of imagine couple of decades back कि आपके पास आपके सिटी में दूसरी किसी कंट्री का भी बच्चा या बच्ची आके साथ पढ़ रहे हैं, काम कर रहे हैं. But now you will find them, you can see that, and even couple of year more and you will see that even from the different countries, different religions, different वो लोग जो आपस में दुश्मन थे उनको भी इकट्ठे मिलकर काम करना. लेट्स सी क्या सोर्सेज जो हम अपने लेक्चर के अंदर कुछ बेसिस को, कुछ सोर्सेज को डिस्कस करेंगे, उनको एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करेंगे
इन सोर्सेज पे अगर डाइवर्सिफिकेशन हो तो ह्यूमन रिसोर्स से क्या फर्क पड़ता है? मैंने कुछ चीजें लिस्ट की हैं, लाइक रेशियल और एथनिकल डाइवर्सिफिकेशन हो जाए, आप एज, जो मैंने जैसे मैंने कहा था डेमोग्राफिक फैक्टर्स में एज होता है, मुख्तलिफ एज के लोग इकट्ठे काम करें, जेंडर बेस पे मेल और फीमेल इकट्ठे काम करें, एजुकेशन डिफरेंस होना, रिलीजन कल्चर एंड सो ऑन. लेट्स डिस्कस देम वन बाय वन एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट काइंड ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट दे आर क्रिएटिंग इन द ऑर्गेनाइजेशन. लेट्स सी इफ पीपल विद डिफरेंट बैकग्राउंड, एथनिकल और रेशियल, मुख्तलिफ रेस के लोग, मुख्तलिफ एथनिकल बैकग्राउंड के लोग जब इकट्ठे काम करते हैं, तो यस, वो जो हमने शुरू में कहा कि एक तो बेसिक हमारा एक बिलीव तो है ना कि डाइवर्सिफिकेशन इज ऑलवेज गुड. व्हाई इट इज ऑलवेज गुड? बिकॉज इट क्रिएट क्रिएटिविटी, इट्स काइंड ऑफ गिव डायरेक्शन और एक किस्म की फोर्स है टुवर्ड इनोवेशन, और बेटर प्रॉब्लम सॉल्विंग इससे होता है. लेकिन कुछ इश्यूज भी आते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं, एंड वी इन द ऑर्गेनाइजेशन एज ए मैनेजर वी हैव टू बी केयरफुल, वी शुड बी रेडी टू एड्रेस दोज इश्यूज, क्योंकि हर एक की परसेप्शन डिफरेंट है, हर एक की बिलीव्स डिफरेंट है. क्यों डिफरेंट है? बिकॉज एवरी कल्चर, एवरी रेस, एवरी एथनिक ग्रुप हैव अ डिफरेंट वैल्यूज. Because all those attitude and behavior part are, remember that those kind of topic we discussed in lecture, previous lectures, जहाँ पे individual और groups को हमने discuss किया था, जहाँ पे behavior को हमने discuss करने की कोशिश की, और हम देखा था कि हर चीज जो आपके attitude है, personality है, behavior है, वो depend करता है, base उसकी होती है values, norms. तो जब मुख्तलिफ races इकट्ठी होंगी, जब मुख्तलिफ अपने ग्रुप इकट्ठे होंगे, एवरी पर्सन, एवरी ग्रुप कैन हैव अ डिफरेंट अप्रोच, दे माइट हैव डिफरेंट लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग, दे माइट परसीव डिफरेंटली. नाउ इट इज बिकमिंग ए चैलेंज फॉर ऑर्गेनाइजेशन, हाउ टू कन्वे सेम मैसेज अक्रॉस द बोर्ड. अक्रॉस द बोर्ड जितने लोग, जितने किस्म के लोग हैं, वो सारे उस चीज से वही मैसेज दें जो आप उनको देना चाहते हैं. उन फायदों के साथ साथ इन चीजों को भी एड्रेस करना जरूरी है. ठीक है, ये ह्यूमन रिसोर्स की जो आपका पार्ट है, इसके इन चीजों को भी एड्रेस करना मैनेजमेंट का फंक्शन है. व्हाट अबाउट डिफरेंट एजेस, ओल्डर वर्कर वर्किंग इन टुडेज ऑर्गेनाइजेशन? जैसे जैसे तरक्की हुई, साइंस ने तरक्की की, मेडिसिन ने तरक्की की, अब मॉर्टेलिटी रेट्स कम होते जा रहे हैं, लोगों की हेल्थ, बाकी चीजें अच्छी होती जा रही. ऑफ कोर्स देयर आर अदर पार्ट टू, स्ट्रेस भी ज्यादा है आजकल कॉम्पिटिटिव प्रेशर की वजह से, उसी हिसाब से बीमारियां भी होंगी. लेकिन देखा गया है कि अब ओल्डर एज के लोग जो हैं, जिनकी एज जो सुपर इनोवेशन पे या रिटायरमेंट की एज के करीब ही होते हैं, या उससे बाद भी लोग काम कर रहे होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ऑफकोर्स इकोनॉमिक प्रेशर इज देयर. वो पुराना वक्त चला गया कि जब किसी भी फैमिली का एक फर्द कमाता था और बाकी सारे खाते थे. Now every person has to work, and जब तक सारे काम नहीं करेंगे वो घर की गाड़ी सही चलती नहीं. तो just imagine के young लोग भी काम कर रहे हैं, old भी काम कर रहे हैं, अब इससे क्या फर्क पड़ता है आप कहेंगे? Of course it is a positive thing, experience, you cannot match it, young blood there with you within the same organization. So probability is they will create a synergical effect. But same time, what about those beliefs? See, organization will, they will be expecting the same kind of work from the both youngster and old person. Lekin dekhe, requirement dono ki different hogi. Dono ki motivation different hongi. यंगस्टर दे आर स्टार्टिंग देयर कैरियर, उनका एनर्जी लेवल और है,
उनके बिलीव नाम डिफरेंट है. आई एम टॉकिंग अबाउट द वर्क, अबाउट वर्क एंड देयर एटीट्यूड विल बी डिफरेंट, देयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज विल बी डिफरेंट. सेम टाइम द पीपल हु आर ऑलरेडी वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन आर दे आर न्यू बट दे आर ओल्ड ओल्डर पीपल, दे हैव अ डिफरेंट प्रायोरिटीज. नाउ हाउ कम ए मैनेजर और एडमिनिस्ट्रेशन मेक श्योर सी दैट वर्किंग टूगेदर टू क्रिएट एन एफिशियंट एंड इफेक्टिव रिस्पॉन्स और टू अचीव गोल इन एफिशियंट मैनर, दैट शुड बी द मेन कंसर्न. यस, सो दिस इज ऑल्सो वन बेसिस ऑफ डाइवर्सिफिकेशन दैट पीपल ऑफ डिफरेंट एज वर्किंग टूगेदर. Especially, you have more and more older worker at your workplace. अब उनकी life span बढ़ता जा रहा है, उनकी health और physical जो condition है या mental condition, वो उस age में भी आके इतनी strong होती है कि they can deliver. And if even organization don't want to lose those good people, even if they are old, they still want to get benefit out of them. This is another basis for the diversification. Very important and the biggest challenge of today's organization due to diversification, the gender. इसी दौर में हम अपना पाकिस्तान की बात करते हैं तो बच्चियों के लिए फीमेल जो हमारा कंपोनेंट है सोसाइटी का, उनके लिए दो तीन मखसूस जॉब होती थी, क्या वो टीचर हो जाए, क्या नर्सिंग के प्रोफेशन में आ जाए, एंड आई थिंक दैट्स इट. But look at today. You can see them in each kind of work they are doing. जहाज भी चला रही हैं, आपके कंप्यूटर साइंस के अंदर भी है, मेडिसिन के अंदर भी है, इवन बिजनेस एंटरप्रेन्योर में बिजनेस भी चला रही हैं. एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हमारी पॉपुलेशन का मोर देन 50% कंपोनेंट इज ऑल्सो कमिंग अप. This is a positive sign. But again, see the iska consequences jo hain unko bhi maddenazar rakhna chahiye. Male or female kaam karna, very good for the society. Kyunki aapka more than 50% component which were doing only the house job, now they are also contributing in the main stream. दो केस में हमारे जो फीमेल कंपोनेंट है उनको एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, 40 आवर एट द वर्क एंड अराउंड 25 टू 30 आवर एट होम टू लुक आफ्टर द चिल्ड्रन एंड द हाउस. लेकिन इसके साथ साथ इवन सो कॉल्ड दोस डेवलप्ड सोसाइटीज जहां पे दे क्लेम वेरी प्राउडली कि दे हैव द इक्वल राइट्स, दे ऑल्सो हैव ए कॉन्सेप्ट, दे कॉल इट ग्लास सीलिंग इफेक्ट. And what is this glass ceiling effect? कि कैरियर के अंदर एक खास हद तक तो फीमेल कंपोनेंट भी उनका आगे जा सकता है, लेकिन उसके बाद एक उनको ऊपर नजर तो आ रहा है कि इसके ऊपर भी पोजिशन है, लेकिन उससे आगे उनको वो सिस्टम जाने नहीं देता. इवन आई हैव सीन इन द यूनिवर्सिटी सिस्टम देयर एट द सेम लेवल ऑफ लाइक टू प्रोफेसर male and female, they're getting different salaries. और उसकी वजह से भी कुछ issues खड़े हो रहे हैं organization के अंदर. Harassment का एक concept है, सब topic है, आपकी किताब के अंदर होगा. What is harassment? Harassment is basically a continuing act of a person where other person feel uncomfortable. हमारे तो अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम सोसाइटी में शायद इस तरह के इतने प्रॉब्लम ना हो, लेकिन even so-called those developed societies, they have a lot of these issues there. And organization has to pay million and million of dollars to settle those issues. So diversity is another, diversity due to gender is another, or you can say gender, or this from sex, karte hai, male or female. Iski wajah se bhi diversification aa rahi hai workplace ke andar.
जैसे मैंने आपसे कहा कि औरतों का काम करना ये बहुत अच्छी चेंज है, स्पेशली हमारी सोसाइटी के अंदर. अकोमोडेटिंग वुमेन इन द वर्क फोर्स इज नॉट जस्ट द राइट थिंग टू डू बट द इकोनॉमिकली द स्मार्ट थिंग टू डू. क्योंकि आप अब आपका वो 51 या मोर देन 50% जो पॉपुलेशन थी वो भी मेन स्ट्रीम के अंदर इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन के लिए अपना पार्ट लेकर रहे हैं. लेकिन उसके साथ साथ याद रखिए कि जो उसके कॉन्सिक्वेंसेज, जो उसके दूसरे आस्पेक्ट हैं, उनको भी ऑर्गेनाइजेशन ने एड्रेस करना है, मैनेजमेंट ने उनको भी सेटल करना है. व्हाट अबाउट एजुकेशन? यस, एजुकेशन बिकम अनदर बेस ऑफ डाइवर्सिफिकेशन. वो कैसे होगा भाई? See, a person started his or her career, he was having or she was having only college level education, and they reach at certain hierarchy position or management position. Now with new education system, people with advanced degrees, master, PhD and other things, they can fresh, just complete, after completing their education, they can join organization, but they will be starting from that level. With that person with college level or even less school, high school level education, he or she started career. इसके अलावा भी different education background के लोग, different level के education के लोग इकट्ठे काम कर रहे हैं, उससे क्या होता है? It is beneficial too. See, now you have a different knowledge basis. But same time, see, again, with different knowledge base, with different education, they are going to have different perception, different approaches, different values. That is also going to be the concern for the management. हो सकता है किसी को आपको उर्दू में समझाना पड़े, वो किसी के लिए इंग्लिश का मेमो काफी है, एंड सो ऑन. What about religions? Very important factor when we are talking about norms and values. When we are talking about ethics, एक खास रीजन के अंदर एक एक्शन एथिकल हो सकता है, दूसरे के अंदर अनएथिकल हो सकता है. एक खास रिलीजन की वजह से आपके लिए एक खास चीज की वैल्यू कुछ और हो सकती है, दूसरे के लिए कुछ और वैल्यू होगी. बट अगेन वी सी टुडे ड्यू टू दिस ग्लोबलाइजेशन कॉन्सेप्ट एंड द बॉर्डर्स जो खत्म होते जा रहे हैं और लोग इजीली मूव करते हैं वन प्लेस टू अनदर प्लेस, एंड ऑफकोर्स इवन ऑर्गेनाइजेशन आर गोइंग आउट ऑफ देयर बाउंड्रीज. आपने अपने सेटअप का, अपनी ऑर्गेनाइजेशन का एक सेटअप किसी और कंट्री में लगा दिया, तो क्या होगा? डिफरेंट रिलीजन के लोग भी इकट्ठे काम करते हुए आपको नजर आएंगे. वहां भी इश्यूज कुछ खड़े हो सकते हैं, ये भी कंसर्न होना चाहिए. अगर आपने ईद की छुट्टियां देनी है तो क्रिसमस की छुट्टियों का भी ख्याल करना है आपने, एंड सिमिलरली अदर ह्यूमन रिसोर्स रिलेटेड एक्टिविटीज के लिए आपने एज ए मैनेजमेंट इनको मद्देनजर रखना होगा. वेरी इंपॉर्टेंट अगेन द कल्चर. पीपल विद डिफरेंट कल्चर्स कमिंग क्लोज टुगेदर वर्किंग, इससे क्या होगा? अगेन द सेम थिंग, डिफरेंट वैल्यूज, डिफरेंट नॉर्म, डिफरेंट बिहेवियर, डिफरेंट एटीट्यूड्स. So management dealing with HR part, they have to keep all those things in their mind. Anyway, but we were talking about the basis of diversity. So due to culture, we can have the diversification in the organization. So this is also another base. Now the big question, how to manage diversified workforce? Why should be this the main concern?
Just imagine, if you're a manager and you have to deal with different type of people, even jinki zaban bhi shayad different ho, kyunki different countries ke log jab ikatthe kaam karenge unki languages different ho sakti hain, unke belief different honge, तो फिर किस तरह आप उनके साथ कम्युनिकेट करेंगे? लेट्स टेक द कम्युनिकेशन पार्ट ऑन. और फिर जब डिफरेंट बिलीव्स के लोग इकट्ठे आते हैं तो हर एक की अपनी प्रायोरिटीज हैं, अपने बिलीव्स हैं, उसके बेस पे उनके आपस में कंफ्लिक्ट भी शुरू हो सकते हैं. रिमेंबर, ऑलवेज कीप इन योर माइंड दैट द जॉब ऑफ द मैनेजर इज एंड द जॉब ऑफ द मैनेजमेंट इज टू ऑर्गेनाइज दोज रिसोर्सेज, to lead those resources, including the human resources, right? So, in a way that they should be able to create or achieve the goal in efficient and effective way. So, related to HR, this is also going to become your prime duty to manage those diverse people, diversify people working for your organization. So, managing the diverse workforce involve different activities so that we should integrate all different set of people working for your organization for that common goal to create competitive advantage. वो क्या कर सकते हैं, कैसे शुरू कर सकते हैं? Let's see. Very important, the top commitment. The people at the top level of organization, the CEOs, the owners, unless they are committed, you cannot create any change in the organization. So if you have to manage the diversification, if you want to have the diverse workforce to start with, you need to have top commitment who should be giving value to this diversification. If they believe, yes, these diversified people are valuable to us, so naturally their focus, their attitude will be different now, and they will be for this diversification and to manage this diversification. Jaise hum baat karte hain ki change koi bhi aati hai na, ya change koi bhi create karni ho, wo change aa hi nahi sakti jab tak top commitment na ho. Aayegi bhi badi slow aayegi. So the first thing you can do, or the first thing which will make sure that you can manage the diversification, a workforce diversification basically, is the top commitment that they are giving value to this diversification. Uske alawa aap kya kar sakte hain? You can arrange trainings for the people, logon ke liye jo aapke paas diverse kaam kar rahe hain, unko train karein, उनको टीच करें, एक दूसरे का कल्चर बताएं, एक दूसरे की वैल्यूज बताएं. इस तरह आप उसकी डाइवर्सिफिकेशन को मैनेज कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर. सेम टाइप आप अदर एक्टिविटीज लाइक ऑर्गेनाइजेशन आल्सो क्रिएट सम स्पोर्ट्स ग्रुप इन द ऑर्गेनाइजेशन. वो स्पोर्ट्स ग्रुप क्या करते हैं कि जितने डाइवर्स सेगमेंट्स हैं उनके अंदर कोहेसिवनेस डेवलप करते हैं. दे प्रोवाइड देम द काउंसलिंग एंड दे आल्सो आइडेंटिफाई सम काइंड ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग एंड दे ट्राई टू हेल्प देम. दिस इज आल्सो वन एस्पेक्ट, वन काइंड ऑफ एक्टिविटी थ्रू विच यू कैन मैनेज द डाइवर्सिफिकेशन एट वर्क प्लेस. Similarly, organization can organize different social activities, parties, giving chances to come them to close together, giving those different diverse, different sector of that workforce, different groups ko aapas mein ikattha karna, party karke, function karke, taki ek dusre ko unko samajhna aasan ho jaye, unki priorities ko samajhna unke liye
आसान हो जाए. व्हेन इट इज डन, नेचुरली उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ट होगा, और जब कॉन्फिडेंस बिल्ट होगा तो आपकी वो टीम, वो डिफरेंट डाइवर्स फोर्स जो है, वो आप उसमें कोहेसिव फोर्स का काम करेगी. व्हाट एल्स? आजकल एक नया कंसेप्ट डेवलप हो रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन मेंटर कंसेप्ट ला रही है. यू नो व्हाट इज मेंटरिंग, राइट? मेंटरिंग इज बेसिकली व्हेन यू मेक समबडी एज इफ यूर मेंटर. लेट्स से अगर आप क्रिकेट खेलते हैं तो किसी से इंप्रेस हैं, हो सकता है आप बॉलर हो तो इमरान खान से, वसीम अकरम से इंप्रेस, और आप उनको कॉपी करने की कोशिश करते हैं. दिस इज नेचुरल. अगेन दैट मियां जावेद मियांदाद और वसीम अकरम और इमरान खान बिकम योर मेंटर. इसी तरह जब लोग नए ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हैं, किसी ना किसी को से इंप्रेस होकर उन्होंने उसको अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं. आप क्लास में पढ़ने जाते हैं, कॉलेज में, स्कूल में, तो किसी ना किसी टीचर से इंप्रेस हो जाते हैं. उसकी स्टाइल पढ़ाने का अच्छा है, ही या शी इज वेरी काइंड टू यू, तो नेचुरली आप उन्हें उनको कॉपी करना शुरू कर देते हैं, वो स्टाइल बनाना शुरू कर देते हैं. इसी चीज को, इस बेसिक साइकोलॉजिकल थिंग को देखते हुए ऑर्गेनाइजेशन ने, इंस्टेड ऑफ दैट पीपल शुड ट्राई टू मेक देयर ओन मेंटर विच कैन बी राइट अराउंड फॉर देम, उन्होंने इसका एक ऑफिशियल सेटअप बना दिया कि वो नॉमिनेट करते हैं अब सर्टन सीनियर पीपल को कि दे आर योर मेंटर नाउ. व्हेनेवर यू हैव प्रॉब्लम गो एंड टॉक विद देम, दे विल गाइड यू. तो डाइवर्सिटी को भी मैनेज करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन कैन हैव दिस मेंटरिंग कॉन्सेप्ट, कि वो एक मेंटरिंग प्रोग्राम बना दें, लोग जाकर उनसे डिस्कस करें इश्यूज को. इफ देयर सम कॉन्फ्लिक्ट इवन दे कैन सेटल दोज टाइप ऑफ थिंग्स. तो दिस इज अनदर वे यू कैन मैनेज डाइवर्सिफिकेशन, डाइवर्सिटी एट वर्क प्लेस. एंड दिस इज ऑल, देयर इज अनदर वे ऑल्सो, ऑर्गेनाइजेशन शुड डू ऑफ एंड ऑन सम काइंड ऑफ रिसर्च. रिसर्च क्या मतलब है यहाँ पे? मकसद ये है कि वो सर्वे करा लें, कुछ फीडबैक ले लें कि क्या लोग किस तरह परसीव कर लें जो एक्टिविटीज आप कर रहे हैं, क्या उनके जहन में कुछ ऐसी बातें तो नहीं है कि जो आपस में डिफरेंसेस और क्रिएट हो जाएं कल किसी स्टेज पे. तो उसके लिए कुछ इस तरह की R&D की एक्टिविटीज भी होनी चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन करती हैं, जिससे उनको फीडबैक मिलता रहता है कि यस पीपल आर अडॉप्टिंग इट दिस चेंज, तो दैट इज ऑल्सो बेनिफिशियल. जेरॉक्स कंपनी है, बड़ी फेमस फोटोस्टेट मशीन बनाने वाले. उनका एक स्लोगन है, इफ यू डोंट वैल्यू डाइवर्सिटी यू कांट मैनेज इट. सो द बॉटम लाइन इज द सेम एज वी स्टार्टेड, इफ यू रियली वांट टू मैनेज द डाइवर्सिटी यू शुड बिलीव ऑन इट एंड हैव द कमिटमेंट. और जैसे मैंने आपसे कहा था कि टॉप कमिटमेंट इज वेरी एसेंशियल, वरना तो आप डाइवर्सिटी को मैनेज नहीं कर सकते. विलिंगनेस और उस पर बिलीव हो तो जितनी भी एफर्ट्स करेंगे इस तरह की, उससे चांसेस इज यू कैन मैनेज द डाइवर्सिफिकेशन, अ डाइवर्सिटी ऑफ वर्क फोर्स. एंड रिमेंबर, इट इज पॉजिटिव, इट इज बेनिफिशियल. हैविंग द मोर डाइवर्सिफिकेशन एट वर्क फोर्स कैन गिव यू बेटर रिजल्ट. तो दैट इज दैट सिंपल, राइट? नो. जब आप डाइवर्सिटी को मैनेज करते हैं तो चैलेंजेस भी हैं उसके साथ. वो चैलेंजेस क्या हैं? हियर यू सी यू हैव डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल वर्किंग टुगेदर विद यू, तो यू हैव टू मेक श्योर दैट यू आर वेरी फेयर व्हेन वी आर डीलिंग विद इंडिविजुअल्स आर ग्रुप्स. कभी कभी वो जो जिस ग्रुप से उनका ताल्लुक होता है, वो पीयर प्रेशर जो होता है, पीयर जो ग्रुप्स के अंदर होता है, मोमन आप देखते हैं, दैट कैन क्रिएट काइंड ऑफ प्रॉब्लम फॉर यू एज ए मैनेजर. दिस इज आल्सो वन चैलेंज, फेयरनेस किस तरह मेंटेन करनी. और व्हेनेवर यू क्रिएट चेंज,
As I said earlier, that is always difficult. चेंज को हमेशा लोग रिजिस्ट करते हैं. बहुत सारे रीजन हो सकते हैं. फियर भी हो सकता है, अननोन फियर जिसे कहते हैं, कि पता नहीं क्या हो जाएगा. एंड इट इज अगेन ह्यूमन साइकोलॉजी के यू ऑलवेज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एक्सेप्ट द चेंज. अगेन चेंज को करने के लिए फिर यू हैव टू मेक इट डिफरेंट एक्टिविटीज, उसके लिए प्लान करना पड़ता है, ट्रेन करना पड़ता है, लोगों को टीच करना पड़ता है, कन्विंस करना पड़ता है. तो ये डाइवर्सिफिकेशन से या डाइवर्स वर्कफोर्स से जितनी भी चेंजेस आती हैं, इसको नेचुरली रेजिस्टेंस भी मिलेगी. एंड दैट इज वन चैलेंज फॉर यू. अर्लियर यू आर हैविंग मोनो टाइप ऑफ पीपल, एक किस्म के लोग, एक कल्चर के, एक बिलीव के, उनको मैनेज करना आसान था. नाउ यू हैव डिफरेंट पीपल. मर्जर हो गया, मुख्तलिफ कंपनीज इकट्ठी हो गई, दोनों डिफरेंट बैकग्राउंड से इकट्ठे हुए लोग, इट विल बिकम मोर एंड मोर डिफिकल्ट फॉर यू. एंड दैट इज द चैलेंज, बिकॉज वन वे अदर वे बोथ ग्रुप हैव टू एडजस्ट, दे हैव टू चेंज. थोड़ा सा उनको चेंज होना पड़ेगा, थोड़ा सा इनको चेंज होना पड़ेगा, फिर एक कॉमन पॉइंट पे आएंगे जहां से वो डिलीवरी शुरू कर सकेंगे. सो इट मीन चेंज विल बी देयर. एंड वन चेंज विल बी देयर एंड इट हैज टू बी देयर, सो नेचुरली यू शुड बी एक्सपेक्टिंग रेजिस्टेंस. वो रेजिस्टेंस आएगी, उसको आपने ओवरकम करना है. नेक्स्ट इज व्हेन द पीपल यू आर ब्रिंगिंग डिफरेंट ग्रुप्स टुगेदर, नेचुरली यू कैन एक्सपेक्ट प्रॉब्लम इन कोहेसिवनेस एंड कंफ्लिक्ट, इंटर ग्रुप कंफ्लिक्ट्स देयर. When we discuss about teamwork, remember we discussed that the more cohesive you are, the better your performance will be. लेकिन जैसे ही different लोग इकट्ठे हुए, वो cohesiveness natural है ना, कि उतनी ज्यादा cohesiveness नहीं हो सकती शुरू में. और ये भी है कि उन different beliefs की वजह से, different values की वजह से उनके आपस में conflict भी शुरू हो जाए. That is also natural. So this is going to be another big challenge for you as a manager. The management who is dealing with HR or even the organization manager as a whole. Because the work ultimately to your objective is to achieve goals in an efficient manner. So this group cohesiveness and conflict within the groups or between different groups, that is also one challenge you will be facing. Let's see what is next challenge. Segmented communication network. What does it mean here? ये natural है, आपने देखा भी होगा कि एक जैसे लोग इकट्ठे आपस में group within the group होता है और उनकी अपने अंदर एक separate communication network होता है. You want that your communication, whatever you are communicating, or management want, whatever they are sending, it should go equally to the concerned people. Now, do you have different network, different communication networks working within the organization, so that filtering or perception jo hai, uski wajah se wo different message bhi perceive honge. Aur phir within group or network ki wajah se, कुछ जो सोशल एस्पेक्ट्स हैं जिसमें कंफ्लिक्ट और ग्रुपिंग या जिस पॉलिटिकल बिहेवियर जो होता है, उस तरह की चीजें भी उजागर होती हैं. दैट इज गोइंग टू बिकम अनदर चैलेंज फॉर मैनेजमेंट व्हेन दे आर डीलिंग विद ह्यूमन रिसोर्स, स्पेशली व्हेन इट इज ए डाइवर्सिफाइड वर्कफोर्स. रिजेंटमेंट नेचुरली, वो जो पुराना सेटअप था हमारा, एक ही एक किस्म के लोग, क्या जैसे जैसे मैंने आपसे कहा कि डाइवर्सिफिकेशन ड्यू टू जेंडर हो गई, कि हमारा फीमेल जो कंपोनेंट था सोसाइटी का, उसने भी काम करना शुरू कर दिया, तो देयर इज ए नेचुरल रिजेंटमेंट फ्रॉम द ओल्ड ग्रुप. एंड वी कैन ऑब्जर्व दोज थिंग्स इन एवरीडे लाइफ.
अगेन ये रिजेंटमेंट क्यों होती है? वही चेंज का जो फिलॉसफी है ना कि पीपल डोंट एक्सेप्ट द चेंज क्विकली, उसमें रीजन बहुत सारे, एक ये भी रीजन बताया था कि एक फियर होता है। और फिर आप अजीब मुख्तलिफ किस्म की बातें सुनते हैं, नहीं लड़कियां तो ये काम नहीं कर सकती, वो तो कमजोर दिल की होंगी, तो मुश्किल काम है, बट वी हैव सीन देम फ्लाइंग एरोप्लेन। सो इट इज अगेन ए नेचुरल कि देर विल बी लॉट ऑफ रिजेंटमेंट फ्रॉम द प्रिवेलिंग ग्रुप्स ऑलरेडी वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन। या जैसे हमने कहा मर्जर होता है कि दूसरा ग्रुप आपने एक किसी और को बाय आउट कर लिया कंपनी को ऑर्गेनाइजेशन को, या आपने इकट्ठा काम कर लिया, तो नाउ यू हैव टू रीस्ट्रक्चर द ऑर्गेनाइजेशन सेटअप, यू हैव टू रीडायरेक्ट द रिसोर्सेज। वो जो पुराने लोग होंगे उनके अंदर रिजेंटमेंट आएगी, नए लोगों को एक्सेप्टेंस में उनकी प्रॉब्लम आएगी। दैट इज ऑल्सो वन चैलेंज फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, फॉर द मैनेजमेंट डीलिंग विद द डाइवर्स वर्क फोर्स। लेट्स सी व्हाट इज द नेक्स्ट चैलेंज, बैकलैशिंग। वो जिसे कहते हैं ना खुदा वास्ते का वैर हो जाता है। यू कैन फाइंड दिस टाइप ऑफ थिंग्स टू अगेन व्हेन यू हैव डाइवर्सिफिकेशन, पीपल विद डिफरेंट बैकग्राउंड, उसमें वो स्टीरियोटाइपिंग का इफेक्ट भी आ सकता है कि लोगों की पहले ही अज्यूम होता है कि ये लोग, ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है ये तो ऐसे करेगा। तो दिस इज अनदर चैलेंज फॉर यू एज ए मैनेजर। सिमिलरली देयर विल बी लॉट ऑफ कंपटीशन फॉर अपॉर्चुनिटीज। कुछ लोग कहेंगे नहीं हम तो पहले हैं, हमें पहले ही चीज मिलनी चाहिए। वो जो डाइवर्सिफिकेशन आई है उसकी वजह से, जब रिसोर्सेस थोड़े हो और कंपटीशन ज्यादा हो जाए तो खुद ब खुद एक नई चीज जिसको हम कंफ्लिक्ट कहते हैं वो शेप अप होता है। तो डाइवर्सिफिकेशन से वो जो अपॉर्चुनिटीज थी वो अब उस इक्वली बाकी सबको भी मिलेंगी, उससे भी वो ह्यूमन रिसोर्स जो आपका उसके अंदर कुछ प्यास, कुछ फ्रस्ट्रेशन डेवलप हो सकती है। तो दैट यू हैव टू मैनेज टू। व्हाई वी आर डिस्कसिंग दिस टाइप ऑफ थिंग, ऑफ कोर्स देयर आर हंड्रेड ऑफ बेनिफिट वी कैन कोट हियर, बट ओनली लुकिंग ओनली ऑन बेनिफिट इज नॉट इंपॉर्टेंट, नॉट इनफ रादर, क्योंकि ये जो सात नेगेटिव एस्पेक्ट हैं कि ना साथ जिससे डिस्करेजमेंट होती है या जिससे आपकी जो मेन ऑब्जेक्टिव उससे हटते हैं, उनको भी मद्देनजर देखना चाहिए, उनको ज्यादा चांस देना चाहिए ताकि यू शुड बी एबल टू एड्रेस दोज इश्यूज बिफोर डीलिंग सच टाइप ऑफ थिंग्स। लाइक आई थिंक एनफ राइट। सो वी हैव कवर टुडे what, let's summarize it. There were three topics mainly we covered today, and that were, those three points were from one agenda item, that was diversification at workforce or workplace. To kya dekha ke sabse pehle diversification hoti kya hai? And why to go for diversification? Is it beneficial or harm? These were the things we discussed. And after that, we try to understand किस base, क्या basis बनती है diversification? उसमें हमने ढेर सारी चीजें देखी, demographic characteristics of human body, human people consider किया, ह्यूमन पार्ट ऑफ द वर्क फोर्स जिसे कहते हैं, उसमें फिर हमने ये भी देखा कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से, मर्जर की वजह से, कल्चर डिफरेंट होने की वजह से, एंड सो ऑन। एंड वी ट्राई टू अंडरस्टैंड इफ देयर इज डाइवर्सिफिकेशन देन व्हाट इज द प्रॉब्लम,
At the end, we try to understand the challenges of managing the diversification and how to manage basically the workforce diversification. उसमें कुछ चैलेंजेस को डिस्कस किया. वॉट नेक्स्ट? तो अगला चैप्टर जो हमारा होगा, चैप्टर लेक्चर नंबर 9 जिसे कहेंगे, उसमें क्या पढ़ना हमने, विल डिस्कस टूडेज एचआरएम और एचआर फंक्शंस देयर. इनको पहले भी हमने डिस्कस किया था, बट नाउ विल स्टार्ट इट. So what I'll suggest, इसे कहते हैं ना बकल अप. सो नाउ वी हैव ऑलरेडी एस्टैब्लिश सम बेसिस फॉर ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट फंक्शंस. एक्चुअल सब्जेक्ट जो हमारा है, ऑफकोर्स इसका यह मतलब नहीं है कि वो जो पिछला पढ़ा वो वैसे ही था, वो सारा कुछ बेस क्रिएट करने के लिए था. विल स्टार्ट अवर एच आर विद स्टार्टिंग विद नेक्स्ट लेक्चर एज फंक्शन ऑफ टुडेज एच आर. वर्क हार्ड, जरूर पढ़िए, पढ़ेंगे तो आगे चलेंगे. विद दिस थॉट, थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम.